جو فائنل اپنے ملفوظات ہیں اس سے آپ کو آگاہ کریں. اس کے بعد جو ہے وہ لنچ ہے اینڈ دین نیکسٹ سیشن. مسٹر شاہ غلام قادر. تھینک یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. چیئر تو چونکہ میں خود ہی کر رہا تھا. پینلسٹ اسٹوڈنٹس, وائس چانسلر جسٹس صاحب, ڈاکٹر محمد خان صاحب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئی نو ایوری باڈی از ہنگری. اٹس ویری ایزی ٹو سے جسٹ ویٹ فار فیو منٹس, بٹ وین اسٹامک از ہنگری دا برین از آلسو ڈائیورٹیڈ ٹو دی لنچ ٹیبل. سو آئی ڈونٹ وانٹ ٹو بی ان بٹوین فار اے لانگ ٹائم, بٹ سم تھنگ از دیئر ٹو سے. First of all, I'm very impressed by Ms. Sidra Khan for her detailed deliberation, and I must congratulate her for being so vocal and coming up to the issue. One point she made was Israeli-Palestinian issue. Yes, when it comes between Israel and Palestine, then Palestinians are entitled to come up with their point of view, whatever you like it or dislike it. But on the issue of Kashmir, it is not the Kashmir-India issue. It is India and Pakistan issue. And we have seen the repercussions of changing it from Kashmir issue to India and Pakistan issue. So I don't want to go beyond this, because it would create something for the media people to say. So I don't want to indulge in a dispute on this, but I think it's there. And on Mogib, I was visiting US a few years back when Mr. Shashi Tharoor was with the United Nations, I think, peacekeeping force as head of that. He later on became a politician after retirement from the United Nations, and he briefed us everything. But he was mum on telling us about the presence of United Nations military observers group in Kashmir. We were in a group of Indians and Pakistanis. In the end, I asked him, Mr. Chairman, I want to remind you about the presence of UNMOGIP in the state of Jammu and Kashmir on the ceasefire line. And he said, yes, but it's a very disputed nature. And so because of being an Indian, he tried to avoid even to discuss that. So you can imagine what kind of attitude they have. And when it comes to the US role, why we are expecting from USA, what I am very much disturbed. Initially, when I was very young and energetic, I was thinking we were asking the international community to do something. There is no morality in international politics. There is no morality in international politics. And even I can go beyond that, is there is no international law which is to come for the rescue of the people who are Muslims and who doesn't have oil or something other, extra something that could give the interest to the region for others to come and help them. So we can talk of morality, we can talk of international community, we can talk of international law, but everything is for the people who are in power. Nobody talks of Rohingya Muslims. What happened to them? Anybody thinks of them? Nobody thinks of Rohingya Muslims. Saudi Arabia is there, its OIC is there. I have been participating in the OIC contact group meetings. I have been
participating in the OIC foreign ministers meetings. Ghulam Mohammad Safi Saab is sitting here. Sometimes we both. And I can tell you how difficult it was, always been difficult, to convene the meeting of OIC Committee on Kashmir and to ask the, even the foreign ministers or the permanent representatives or the ambassadors of the OIC countries to sit and to discuss on the issue of Kashmir. So we should come to the reality. सच्चाई के साथ बात करें कि हम कहाँ खड़े हैं. हम जहाँ खड़े हैं आज कोई हमें देखने वाला नहीं है. और हुकूमत पाकिस्तान के हवाले से बहुत सारी बातें की जाती हैं कि जी मुझे बता दें हुकूमत पाकिस्तान से आप उनकी बात माने, उनके किरदार को माने या उससे इख्तलाफ करें. उसके अलावा है क्या हमारे पास? कौन सा मुल्क है जो आपके साथ कश्मीर पे बात करता है? आपके पास रहस्य के पाकिस्तानी है. हम तनकीद तो बहुत करते हैं. हमने एक मुल्क अफगानिस्तान को आज तक हम अपने साथ मिला सके? हम ईरान को अपने साथ मिला सके? हम यूएई को अपने साथ मिला सके? हम दुबई को अपने साथ मिला सके? हम मिस्र को मिला सके? हम सऊदी अरब को मिला सके? नहीं मिला सके. इवन के खाना काबा में आज से 10 साल पहले दुआओं में, दुआओं में तो सऊदी अरब वहाँ पे खाने काबा में मस्जिद नबवी में कश्मीर का जिक्र होता था. अब तो वो भी नहीं होता. दुआ भी मांगने से डर गए हैं वो. तो हम लोगों को रियलिटी तो बताएं कि असल सूरत हाल ये है. अगर हम ये नहीं बताएंगे तो फिर कैसे चलेगा? ये यहाँ कासिम हैदर साहब ने बात की कि हमारे सदर को और वज़ीर आज़म को भी फ़लस्तीन के सदर की तरह जो है वो पजिया. बिल्कुल जनाब, हमें आपकी जब आपने क्वेश्चन का आंसर किया हमें रोकता कोई नहीं है. लेकिन आगे से कोई रिसीव करने वाला भी है या नहीं है? कोई हमसे मिलने को भी तैयार है या नहीं है? ये भी तो देखना पड़ेगा ना कि हम बगैर मुंह उठाए हम चले जाएं. मुझे पता है पिछले 9 महीने से मैं 2-3 वफद भेजने के मुख्तलिफ ममालिक में कोशिश कर रहा हूँ. अभी तक मैं कामयाब नहीं हुआ कि उन ममालिक में अभी तक हमें रिसीव करने वाले पार्लियामेंट्री डेलीगेशन को नहीं. हम तो चाहते हैं, हम तो चाहते हैं. और बड़े बड़े पाकिस्तान के दोस्त ममालिक भी उसमें शामिल हैं. इसी तरह आपने ये एक बड़ी अच्छी बात की कि आज़ाद कश्मीर लोगों को हिस्सा डालें. आज़ाद कश्मीर के लोग इससे ज़्यादा क्या हिस्सा डालें कि आज़ाद कश्मीर के हर कोने में हर आदमी वो दर्द को महसूस करता है जो मकबूजा कश्मीर में टीस भी उठते यहाँ उसका दर्द महसूस किया जाता है. आज़ाद कश्मीर के लोग ही हैं जो पूरी दुनिया में कश्मीर के कॉज को जो है उजागर करते हैं. आप लंदन चले जाएं, ब्रसल्स चले जाएं, वो कौन लोग हैं? वो जो एक्टिविटी करते हैं वो कौन लोग हैं? वो आज़ाद कश्मीर के रहने वाले लोग हैं जो वहाँ जाके आबाद हुए हैं. हाँ, उनके आप ये कह सकते हैं कि उसको ज़्यादा करना चाहिए या कम करना चाहिए, उसमें ज़्यादा शक्कर डालने की गुंजाइश है, उस पर ऊपर तो बात की जा सकती है. लेकिन जो वो करते हैं, ये LOC पे जो फायरिंग होती है ये क्या है? ये जो जाने जाते हैं लोग शहीद होते हैं, ये भी तो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं ना सीट में. तो इसलिए आज़ाद कश्मीर के लोगों के ऊपर हम सवालिया निशान उठाने के बजाय हमें सोचना चाहिए कि हम इसमें अपनी कंट्रीब्यूशन को इस तहरीक में कितना ज़्यादा कर सकते हैं और कहाँ तक कर सकते हैं. ये इदरीस अब्बासी साहब ने ठीक कहा कि व्हेन इट कम्स टू ए डिस्प्यूट बिटवीन टू कंट्रीज इट इज़ डिफिकल्ट टू गेट द सपोर्ट. इफ इट इज़ ए केस ऑफ ए नेशन गेटिंग इंडिपेंडेंस और स्ट्रगलिंग फॉर द इंडिपेंडेंस इट वुड बी मच ईजियर टू कन्विंस. सो आई एग्री टू दैट इदरीस अब्बासी साहब. And one point has been, Wasi Saab, you made an excellent presentation. I must congratulate you on that. But one thing I want to ask everyone here, present here, why we are shy of talking
or using the word Indian occupied Kashmir. Why we are asked always talking of Indian held Kashmir? If we can make it that it is Indian occupied Kashmir, that would make sense somewhere. It is not, we should not come up with Indian held Kashmir. It's Indian occupied Kashmir. If they can say, they use the word POK, so why not we can say IOK rather than coming into Indian held Kashmir? It is a simple word, but it's a huge meaning. So it's a simple word with huge meaning. And yes, I was talking to Masood Khan Saab. I was honored by him. He was visiting my constituency. So we were discussing different issues, and I was discussing with him that, in my opinion, we always fail in negotiations. I don't know how far you agree or not, but whenever it comes to the negotiation table, we are somehow detracted to our goals and something happens wrong. So when Kashmir was the core issue, now Kashmir is one point of the 8-point agenda of the dialogue agenda, but it is even not working now. So this time the government of Pakistan has taken the right decision that Kashmir is the core issue. We have to talk on Kashmir and then on other things. I think we should pursue and support the government of Pakistan on this point, that Kashmir is the issue that needed to be discussed, and other issues later on, so that we can move forward. One thing is, yes, in Kashmir, there is no Kashmir resolution mechanism available. UN resolutions, if you go to the UN resolutions, if you listen to the counter arguments, then it would be, if you ask some international non-partisan people sitting in the table and discuss the UN resolutions, that maybe our the first case is that, basic case, legal instrument is that, but the implementation process comes, we face difficulties. So we have to find out some resolution mechanism, and whatever you said, Awais bin Rossi, about the it was a conflict management. I agree with you that all things we have done is to manage the conflict rather than going for a resolution. And about the Kashmiri Pandits, I think Kashmiri Pandit, if you go to the Jagmohan's book, My Frozen Turbulence in Kashmir, and many other books, and I liked your idea, is that we don't write books. You have, when you go to the bookshop, how many Pakistani writers have written books on Kashmir? How many Kashmiri writers, and we have a, sorry to say, हम आजाद कश्मीर में बैठ के अपनी तारीख बनाते रहते हैं. हमने अपनी तारीखें बना ली हैं कि हमने यहाँ पे ये कर दिया, हमने वहाँ पे ये कर दिया था. उसकी कोई तारीख शवाहिद मौजूद नहीं होती. हम खुद डिटेक्टेड हो जाते हैं. हमारे पास है ही कुछ नहीं है. हम लिखने को तैयार नहीं, सच्चाई लिखने को तैयार नहीं है. और पिछले दिनों हमारे एक भाई ने, सियासतदान है आज़ाद कश्मीर में, उन्होंने कहा, मैंने अखबार में पढ़ा और मेरे डिस्ट्रिक्ट के बाहर में कहा, सरदार अतीक साहब ने, उन्होंने कहा जी के कश्मीर के सोल्यूशन में मुस्लिम कॉन्फ्रेंस और नेशनल कॉन्फ्रेंस को बाहर रखा नहीं जा सकता. दूसरे दिन मेरा मुझे मौका मिला बाहर से बात करने का, मैं आपसे भी बात करना चाहता हूँ. इस किस्म की ऐसी बातें करके कि जी मुस्लिम कॉन्फ्रेंस और नेशनल मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के साथ हमारा डिफरेंस हो सकता है, चले हम उस बात को डिबेट में नहीं लाते. वो भाई नेशनल कॉन्फ्रेंस किधर से आ गया कश्मीर के मसले में? नेशनल कॉन्फ्रेंस तो
वो जमात है जो हिंदुस्तान के साथ शमूलियत की बात की तायद करता है, रेजोल्यूशन पास करता है, और नेशनल कॉन्फ्रेंस जो मकबूजा कश्मीर असम्बली से रेजोल्यूशन पास करा के वो इंडियन यूनियन में शामिल होते हैं। आज सरदार अतीक साहब कहते हैं वो जनाब नेशनल कॉन्फ्रेंस को शामिल किए बगैर और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस शामिल किए, वो नेशनल कॉन्फ्रेंस के रेलेवेंस क्या है? आज वहाँ बच्चे जान दे रहे हैं ऑल पार्टीज हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के कहने पर। अगर वो कहते हैं कि जी तुम हुर्रियत कॉन्फ्रेंस को करें आप, तब तो मैं मानने को तैयार हूँ। तो इस किस्म की ज़हनी इख्तराहात जो है ना, बराए मेहरबानी जो जहाँ पे हैं अपनी जगह इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करें, इस किस्म के ज़हनी इख्तराएँ जो है ना इनको छोड़ें, इनको छोड़ कर आगे आगे जो रियलिटीज़ बात करें, अपनी पर्सनैलिटीज़ को पीछे करके ले आएँ। मैं मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के रेलेवेंस है या नहीं उस पर डिबेट नहीं करता, वो एक लंबी डिबेट हो जाएगी फिर, लेकिन नेशनल कॉन्फ्रेंस की तो कोई बात नहीं है। मैंने वहाँ नेशनल कॉन्फ्रेंस अगर इतनी रेलेवेंट होती तो फारूक अब्दुल्ला साहब मेरे ख्याल अभी पार्लियामेंट में गए तो उनको उनको वोट कितने पड़े। एक तरफ हम जमहूरियत की बात करते हैं, एक तरफ हम इस किस्म की, हम अपने केस को कन्फ्यूज क्यों करते हैं? हमें कन्फ्यूज़ करने की क्या ज़रूरत है कि इन बातों को हम स्ट्रेट क्यों ना बात करें कि जी ये बात है और ये बात नहीं है। और डॉक्टर कुंडी साहब के ऊपर की बात पे तो कोई कमेंट करने की जसारत मैं नहीं करूँगा, लेकिन आपकी बात से मैं एग्री करता हूँ। जब इंडियन डेमोक्रेसी की बात, मैं अक्सर जगह पे कहता हूँ कि इंडियन डेमोक्रेसी एंड्स व्हेन द टेरिटरी ऑफ कश्मीर स्टार्ट्स, ये मैं अक्सर जगह पे कहता हूँ। कश्मीर के मामले में हिंदुस्तान की कोई डेमोक्रेसी नहीं है, हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी ख़त्म हो जाती है जहाँ पे कश्मीर की सरहद शुरू हो जाती है। कश्मीर के लिए उनका अलग कानून है, कश्मीर के लिए उनका अलग तरीक़ेकार है, लेकिन हमने आगे कैसे बढ़ना है असल सोचना ये है। यहाँ जब ये सवाल उठता है कि आज़ाद कश्मीर गवर्नमेंट क्या करे, मैं चूँकि मुकन्ना का सरबराह हूँ, मैं आज़ाद कश्मीर गवर्नमेंट के को रिस्पॉन्ड नहीं कर सकता कि उनका क्या है, सदर वज़ीर आज़म यहाँ मौजूद थे, उन्होंने ज़रूर कहा होगा, लेकिन मैं इतनी बात कहता हूँ कि आज जो इस महफिल सजी है, जो ये बैठे हैं, ये भी आज़ाद कश्मीर हुकूमत के ही एक तरह से कोशिश का नतीजा है। तो इस कोशिश को भी आए एक बेहतरी की अलामत के तौर पर हम अगर देख लें तो थोड़ा सा आगे जाया जा सकता है। यहाँ पर वो इस्लामिक फंडामेंटलिज्म की बात की हेनरी किसिंजर के हवाले से, तो हमने एक ज़माने में एक प्रोफेसर, मुझे नाम आप भूल रहा है, वो यहाँ आए तो मेरी ड्यूटी लगी कि मैं, उसने कश्मीर पे किताब भी लिखी थी, बड़े लंबे से थे, तो वह इस्लामाबाद से मैंने उनको ड्राइव किया मुजफ्फराबाद के लिए, तो रास्ते में गपशप करते हुए उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की थी, तो वो मैं आपको सुना देता हूँ। तो उन्होंने कहा कि बात ये है कि आफ्टर द डिमाइज ऑफ सोवियत यूनियन अमेरिकन थिंक टैंक स्टार्टेड थिंकिंग हु इज़ आवर नेक्स्ट एनिमी टू डिस्ट्रॉय, एंड देयर वाज नो एनिमी फाउंड, दे पुट अ बॉक्स and ask everybody to put a paper of your opinion who could be the possible enemy of US. When the box was open, it was empty. Then again they closed the box and put Islamic fundamentalism in that. Aur unhone khud by choice unhone Islamic fundamentalist create bhi kiya, अफगानिस्तान में क्रिएट किया, उन्होंने इराक में क्रिएट किया, किधर गया वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन इराक में, कहीं मिला? कहीं कदाफी से कुछ मिला? उन्होंने सारी इस्लामी दुनिया को शैटर करके रख दिया। तो इसलिए ये बात बिल्कुल ठीक है कि उन्होंने अपने तौर पर ये बात की है। ये यहाँ पे सवाल जो हुए हैं, जो मैं समझ सका हूँ कि स्टूडेंट्स को एजे के गवर्नमेंट क्या किस तरह यूज़ करेगी इस सारी तहरीक के अंदर, तो इस पर आप खुद तजावीज़ मुरतब करें, हमसे क्यों पूछते हैं? आप खुद, आपका जहन ज़्यादा हमसे तेज़ है, हमने तो व्हाट्सएप को और उसको इस्तेमाल करने में भी हमें मुश्किलात आती हैं। जब हम आपकी एज में थे तो उस वक्त हम आइडियाज़ दिया करते थे, अब तो हम आप लोगों से आइडियाज़ लिया करते हैं ताकि हम उसकी तरफ आगे चल सकें।
ये एब्सेंस ऑफ गिलगित बल्तिस्तान चीफ मिनिस्टर, तो उससे इसमें आज़ाद कश्मीर का प्राइम मिनिस्टर क्यों नहीं आपने जोड़ा? आपको उसको भी जोड़ देना चाहिए था। लेकिन देखें जो इस जो पाकिस्तान की स्टेट है, जो कॉन्स्टिट्यूशन के तहत, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के तहत है, उसके तहत चार चीफ मिनिस्टर का ही हक बनता है। इससे पहले 2 माह कबल चीफ मिनिस्टर गिलगित बल्तिस्तान जो है वो खुद गए हुए थे एक वफद के साथ, और उन्होंने जो रूट आ रहा है उसके ऊपर क्या मॉनिटरी बेनिफिट हो सकता है, क्या टैक्सेशन होगी गिलगित बल्तिस्तान, उसके ऊपर उन्होंने खुद जाकर डायलॉग किया था चाइनीज के साथ। इसलिए ये प्रोसेस जो है ये चलता रहता है। ये 1974 एक्ट के तहत यहाँ चार सब्जेक्ट्स की बात हुई, आपने कही कि चार सब्जेक्ट्स हैं। चार सब्जेक्ट्स तो हैं जो फॉर्मली हैं, डिफेंस, करेंसी, कम्युनिकेशन, फॉरेन अफेयर्स, यही आप कहना चाहते हैं जी। लेकिन उसके अलावा भी 52 सब्जेक्ट्स जो हैं वो हमारे खुद कॉन्स्टिट्यूशन के तहत एजे के काउंसिल के पास है। तो एजे के काउंसिल जो है उसको भी अगर आप देख लें तो वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ही है, वो हमने दिया हुआ, किसी और उन्होंने नहीं लिया हमसे, वो हमने दिया, जिन्होंने बनाया था वो हमने दिया। तो रियलिटीज़ को ज़रा फेस कर लिया जाए। और ये जो डीकोलोनाइजेशन वाली बात की किसी जवान ने कि जी उसकी रिपोर्ट में नहीं आए, तो मेरा ख्याल है कि डीकोलोनाइजेशन के उस ज़ुमरे में हमारा वो जो यूएन रेजोल्यूशंस हैं वो डीकोलोनाइजेशन के उस आस्पेक्ट को हमने कभी टच ही नहीं किया, और अगर हमने टच किया होता उस पैटर्न को हम आगे लेकर चलते तो शायद हम कुछ कर सकते थे, लेकिन उसको हमने नहीं किया। हमारा जो प्रॉब्लम है वो पाकिस्तान के सक्सेसिव गवर्नमेंट्स का हो या आज़ाद कश्मीर, हमारा प्रॉब्लम ये है कि हम 4 कदम आगे चलते हैं, 2 कदम फिर पीछे आ जाते हैं। तो हमें जो एवेन्यूज़ फर्ज करें, यह कुलभूषण यादव वाले मामले में इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में इंडिया चला गया, जो जस्टिस साहब बैठे उनका केस ही नहीं बनता वहाँ जाने का, लेकिन उन्होंने आपको उलझा दिया। कश्मीर में लोग मर रहे हैं, यूनाइटेड नेशन ह्यूमन राइट्स काउंसिल में हम अभी तक जा नहीं पा रहे, हम इंडिया पाकिस्तान क्वेश्चन के तहत यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में जा नहीं पा रहे, हम डर रहे हैं कैसा ना हो कि जो वहाँ पे हमें कुछ हो जाए। तो इसलिए बहुत सारी बातें हैं, सारी बातें अगर कहलवाओगे तो फिर बड़ा मुश्किल हो जाएगा, लेकिन इतनी बात मैं आपको यकीन से कहता हूँ, अल्लाह ताला ने चाहा तो कश्मीर जो है वो हिंदुस्तान अपने कब्जे में रख नहीं सकता, इसलिए नहीं रख सकता जहाँ लोगों का दिल दिमाग, जब मैं छोटी बच्चियों को भी, मैंने ये इन्होंने ठीक कहा पुनी साहब ने, मैं भी वो वीडियो देख नहीं पाता, मैंने कभी वीडियो वो देखने को एक झलक देखता हूँ उसको बंद कर देता हूँ, इसलिए कि उन बच्चों की हालत देख के तो फिर उसके बाद इंसान फिर रोता ही रहे। तो इसलिए जब आप कुछ कर नहीं सकते, लेकिन अपना किरदार हम अदा करते रहेंगे, इंशाल्लाह ताला वक्त आएगा, आप देखेंगे आपकी और हमारी ज़िंदगी में भी अल्लाह ताला ने चाहा तो कश्मीर का फैसला ज़रूर होगा। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर, कानून साज असम्बली आज़ाद जम्मू कश्मीर। शेल्स के लिए मैं जनाब स्पीकर से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो आज के पैनलिस्ट को फोरम की तरफ से शेल्स दें। मैडम प्लीज़ सामने देखें, मोहम्मद इदरीस सिबासी, सिप्पी जे एल के एल सी, मेंबर पी आर एफ। मिस्टर ओवैस वसी, डीन सोशल साइंसेज, भोपाल यूनिवर्सिटी, इस्लामाबाद। डॉक्टर मंसूर कुंडी, फार्मा वाइस चांसलर, गोमती यूनिवर्सिटी, डी आई खान। बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर, दरख्वास्त है कि जनाब स्पीकर को फौरन इसी तरह से चीफ पेश कर। प्लीज सर सामने देखें। लेडीज एंड जेंटलमैन, आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट टू ऑल काइंडली बी सीटेड, वी विल बी स्टार्टिंग आवर लास्ट सेशन।